तो फिर गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो फिर गाइस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं डेंजरस कार ड्राइविंग। और गाइस उसमें गाइस मतलब मेरे पास विंस बहुत ज़्यादा है, मतलब 3 विंस है मेरे पास। हाँ गाइस मेरे पास 3 और गाइस मुझे 10 विन लेना है। अब किसके लिए वो तो आपको दिखाता हूँ। अबे क्या लैग है भाई, लैग हो गया। वॉइस लीव करके फिर से ज्वाइन करता हूँ। ओके गाइस मैंने लीव करके फिर से ज्वाइन। तो अबे यार नहीं चाहिए ना भाई। हाँ गाइस हो गया। अब गाइस मेरे पास बहुत सारे विंस तो है, लेकिन एक दिक्कत है। क्या बताऊँ भाई, मुझे लेनी है 10 विन की गाड़ी और मेरे पास 10 विन नहीं है। ये देखो इधर 10 विन की जो गाड़ी है ना वो लेनी है, लेकिन मेरे पास बस इतने विन से कितने मतलब इतने ही ज़्यादा नहीं है मेरे पास। हाँ 3 विन है मेरे पास और मुझे विन लेकर वो गाड़ी लेनी है। अरे यार इधर ही बच गया। लो गाइस एक तो मेरे पास तो ये क्या है? अबे यार नीचे क्यों गिरे जा रहे हैं? मैं असल में इस गेम में बहुत प्रो हूँ, लेकिन पता नहीं है मुझे क्या हो रहा है। अब नहीं हो रहा शायद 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 तो नहीं हो रहा। भी लग रहा वर्ल्ड्स में जाके फिर मेरा वर्ल्ड 2 है ना पूरा मतलब पूरा कंप्लीटेड है। और मैं ना पहले ना 5 विन इजी वाला करूँगा और दूसरे 5 विन है ना गाइस मीडियम में करूँगा, मतलब मीडियम विन में करूँगा, तो मीडियम वर्ल्ड में करूँगा। ये वाला तो इजी वर्ल्ड है, ऐसा उधर इजी तो है। ओके गाइस अब नहीं मरना यार, नहीं मरना मजा ना भाई। क्या बोल सकते क्या ही बोल सकते हैं। ओ चप्पल फोन दिख रहा है। हाँ भाई ऊपर देखो, मैं काफी पास आया। और इसका साउंड ओके स्लो डाउन।
विन पे हम लोग आ चुके हैं और एक विन गाइस हमें मिल चुका है। और ये देखो, ये वो गाड़ी है 10 विन की। ओ ड्राइव नहीं कर सकते यार। अपोलो ईवो। और गाइस ये 5 विन की है ट्रक। और गाइस ये वाली तो मैं ड्राइव कर सकता हूँ। क्यों बताओ गाइस, लैग हो जाएगा इस कुछ तो गाइस, क्योंकि ना मैं बता रहा हूँ ये वाली स्किन मेरे पास है मिलिट्री जीप। ये देखो दिखा, अब यार कैसे दिखा, देखो बैठा। हाँ देखो गाइस मेरे पास कौन से गाड़ी है। लैम्बोर्गिनी है, एक ही है, फिर ये फिर बहुत सारे यार। ये देखो गाइस, और उसमें से एक है इसको लेके चलो मजा आएगा। रिस्टार्ट इस बार गाइस इसको लेके चलो। करने पे ये बस 60 जाती है, मतलब हम लोग 60 जाते थे। नाइट्रो यूज़ करने पे 80 जाते थे। नीचे मतलब इधर मोर थैंक्स का वो नीचे है ना। चलो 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 जल्दी। गिर गया मैं। आज के लिए इतना, तब तक के लिए बाय।